वंदे मातरम दोस्तों। आज मैं आपको सवासारी अवलेह घर पर कैसे तैयार करें और इसके क्या क्या फ़ायदे हैं इसके बारे में जानकारी दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सवासारी अवलेह एक आयुर्वेदिक औषधि है। इसका इस्तेमाल खांसी, फेफड़ों से जुड़े संक्रमण और श्वसन तंत्र से जुड़ी बीमारियों में किया जाता है। सवासारी अवलेह के घटक सीतोपलादी चूर्ण, तिरकटु चूर्ण, सवासारी रस, गोदंती भस्म, अबरक भस्म, परवाल पिष्टी और शहद है। अब जानते हैं इसके फायदों के बारे में। सवासारी अवलेह फेफड़ों से जुड़ी समस्याओं के इलाज के लिए एक कारगर आयुर्वेदिक औषधि है। यह जुखाम और खांसी से तो राहत दिलाता ही है, साथ ही अस्थमा जैसी गंभीर बीमारियों के लिए भी उपयोगी है। आइए अब हम सवासारी अवलेह के फायदों के बारे में विस्तार से जानते हैं। नंबर 1, खांसी से जल्दी राहत दिलाता है। आजकल बढ़ते प्रदूषण और कमज़ोर इम्यूनिटी की वजह से अक्सर लोग खांसी से परेशान हो जाते हैं। कभी कभी रात को खांसी इतनी बढ़ जाती है कि सोना मुश्किल हो जाता है। खांसी से जल्दी आराम पाने के लिए आप इसका प्रयोग करें। नंबर 2, गले की खराश को दूर करता है। अगर आपको गले में खराश या हल्का दर्द है तो आप इस अवलेह का सेवन करें, आपको जल्दी आराम मिलेगा। नंबर 3, अस्थमा में लाभकारी। अस्थमा के मरीजों के लिए सर्दियों का मौसम बहुत मुश्किलों भरा होता है, क्योंकि इन दिनों प्रदूषण बढ़ जाता है। साथ ही त्योहारों में होने वाली साफ सफाई से भी अस्थमा के अटैक की संभावना बढ़ जाती है। सवासारी अवलेह अस्थमा के मरीजों के लिए बहुत उपयोगी है। यह फेफड़ों की सूजन को कम करता है, साथ ही खांसी को भी रोकता है। अस्थमा के मरीजों को इसका नियमित सेवन करना चाहिए। नंबर 4, सांस फूलने की समस्या में उपयोगी है। अगर थोड़ी सी मेहनत करने या सीढ़ी चढ़ने के बाद आपकी सांस फूलने लगती है तो यह दर्शाता है कि आपके फेफड़े कमज़ोर हो रहे हैं। फेफड़ों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए आप इस अवलेह का सेवन करें। इसमें मौजूद प्राकृतिक जड़ी बूटियाँ फेफड़ों को स्वस्थ और मजबूत बनाती है, साथ ही सांस से जुड़ी बीमारियों को भी दूर करती है। नंबर 5, कोविड के लक्षणों को कम करता है। कोरोना वायरस से होने वाला संक्रमण अभी पूरी तरह से टला नहीं है और नए वेरिएंट्स पहले की अपेक्षा और ख़तरनाक होते जा रहे हैं। इस वायरस का सबसे ज़्यादा असर फेफड़ों पर देखने को मिलता है और यह फेफड़ों के डैमेज करने लगता है। कोविड संक्रमित लोगों में खांसी की समस्या कई दिनों तक बनी रहती है और आम कफ सिरप से उतना आराम नहीं मिलता। आयुर्वेदिक चिकित्सकों के अनुसार सवासारी अवलेह का प्रयोग करने से कोविड में होने वाली खांसी से आराम मिलता है, साथ ही फेफड़े मजबूत होने से संक्रमण की संभावना भी कम होती है। नंबर 6, बंद नाक की समस्या से राहत दिलाता है। जुकाम हो जाने पर अक्सर लोगों की नाक बंद हो जाती है, जिससे सांस लेना मुश्किल हो जाता है। सवासारी अवलेह में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो बंद नाक की समस्या से जल्दी आराम दिलाते हैं और संक्रमण को ठीक करते हैं। अब इसकी सेवन विधि के बारे में जानते हैं। आप इसका सेवन सुबह शाम दोनों टाइम कर सकते हैं। 4 से 5 ग्राम की मात्रा में खाने से आधा घंटा पहले या आधा 1 घंटा बाद आप इसको ले सकते हैं और ऊपर से थोड़ा गर्म पानी पी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।